हेलो दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर। स्वागत है आपका ओला वाली वीडियो में, जहां पर आज अपन इसके एक अलग तरीके की वीडियो की बात करेंगे। जहां पर एक सब्सक्राइबर हैं, इट्स थार शॉर्ट्स उनका चैनल है, और पहले भी उनके बारे में बात करी है। तो उन्होंने एक नया कमेंट किया है कि इको मोड पर इसकी ओला S1X 3 किलोवाट की वेरिएंट की टॉप स्पीड किया है, और इको मोड पर जब रनिंग होती है तो इसकी मोटर की आवाज़ भी सुनाओ। तो आप इस वीडियो के अगले मिनट्स में देखेंगे कि जो इसकी टॉप स्पीड है वो 43 तक जाकर के 42 पर स्टेबल हो जाती है। मैं एक्सेलरेटर को पूरा एक्सेलरेट कर देता हूँ, लेकिन फिर भी 42 से ऊपर नहीं जाती है। और मोटर की साउंड आफ्टर दैट देखेंगे, सुनेंगे मतलब। तो आप देखिए, और ये देखिए ट्रेन का नज़ारा। लोकल ट्रेन है, जयपुर जा रही है, सीकर से आई है। और फिर आप देख के डिसाइड कीजिए कि आपकी भी स्कूटर में जो हब मोटर है आपके, ऐसी साउंड आती है या नहीं। और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं। थैंक यू। इको मोड में टॉप स्पीड देखिए आप। और अब इको मोड में चलाएंगे अपन। टॉप स्पीड 43 तक जाती है, वैसे मैं पहले ही बता रहा हूँ आप लोगों को, लेकिन फिर भी आप मज़े लीजिए इसके। और ये टॉप स्पीड पहुंच गई है, ये देखिए 43 तक पहुंच गई है। और फिर बैलेंस में 42 तक आ गई है। अल्ट्रा मोड में देखें 42 है बस। ये देखना, ये देखिए पूरा एक्सेलरेटर अड़ा रखा है मैंने, लेकिन 43 42 तो आप देख सकते हैं। और इसके अब मोटर की आवाज़ सुने आप। मोटर की आवाज़ सुनी होगी आपने, तो केवल एक विसल साउंड आता है और ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें। थोड़ा घर पर घर कुछ नहीं आता है मेरे, तो केवल विसल साउंड है। और फिर भी आपको कैसा लगा वीडियो